में फ्रेंड वैसे तो इसके अंदर प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है। ठीक है, आप देखोगे इसके जो बटन वगैरह हैं ये ऊपर से निकल गए हैं। दूसरा इसकी जो चार्जिंग पिन है वो भी टूट गई है। यहाँ पे ये देखिए किसी तरीके से जुगाड़ लगा के इन्होंने चलाने की कोशिश की थी, लेकिन अब वो भी नहीं चल रहा। तो वो देख लो फ्रेंड कैसे हम स्पीकर की वायर को पहचानेंगे। तो यहाँ पे आप देखोगे फ्रेंड, तो ये साथ में ही इसकी साउंड आईसी लगी हुई पॉइंट है। तो यहाँ पे देखिए एक पॉइंट हमारा लगा हुआ है और एक प्रिंट हमारा उखड़ गया है इसके अंदर। तो ये जो हमारा प्रिंट उखड़ गया होगी, एक बार मैं दोबारा से लगाता हूँ। तो इस तरीके से हम यहाँ पे लगाते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड हमारी एलईडी जल रही है, इसका मतलब वोल्टेज यहाँ से आ रही है हमारे पास, तो हमारी बैटरी इजिली चार्ज हो जाएगी। ठीक है, तो हम यहाँ पे एक पतली पिन लगाएंगे यहाँ पे। तो पतली पिन का ये हमारे पास एक कनेक्टर है फ्रेंड। उसके बाद इसको ये चार्जिंग हो रही कि नहीं हो रही उसके लिए एक इंडिकेट लाइट हम लगाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड फाइनली हमने इसके सभी वायर के कनेक्शन कर लिए हैं। इसके चार्जिंग पिन के भी कनेक्टर कर लिए हैं, इसके बैटरी का प्रिंट उखड़ गया था उसका भी कनेक्शन कर लिया है, यहाँ तक कि इसके जो ऑन ऑफ बटन की प्रॉब्लम थी उसका भी कनेक्शन। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल जुगाड़ हिंदी में आपका एक बार फिर से स्वागत है फ्रेंड। मेरा नाम है राज और आज की वीडियो के अंदर फ्रेंड हमारे पास ये WS887 मॉडल नंबर का ब्लूटूथ स्पीकर आया हुआ है रिपेयरिंग के लिए। और इसके अंदर चार्जिंग की प्रॉब्लम है फ्रेंड। वैसे तो इसके अंदर प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है। ठीक है, आप देखोगे इसके जो बटन वगैरह हैं ये ऊपर से निकल गए हैं। दूसरा इसकी जो चार्जिंग पिन है वो भी टूट गई है। यहाँ पे कहाँ पे इसकी चार्जिंग पिन, ये देखिए। ठीक है, इसकी चार्जिंग पिन भी निकल गई है फ्रेंड। और इसको शायद कस्टमर ने गलत तरीके से खोल दिया था, जिसकी वजह से ऐसी प्रॉब्लम आ गई। बाकी सब कुछ कबाड़ हो चुका है ये। तो ऐसे में कस्टमर का ये बोलना है कि आप किसी तरह इसको बस चला दो, जिसकी वजह से ये खाली हमारे मोबाइल से कनेक्ट हो जाए, हमें इस बटन से कोई भी लेना देना नहीं है। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं क्या ये ब्लूटूथ स्पीकर ऑन हो पाएगा या फिर इसकी चार्जिंग पिन वगैरह हम लगा पाएंगे कि नहीं लगा पाएंगे। तो सब कुछ मैं आपको फुल डिटेल से बताऊंगा फ्रेंड। तो वीडियो को शुरू से एंड तक देखिए और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और घंटे के बेल आइकन पे क्लिक करें। तो चलिए फ्रेंड ज्यादा समय न गवाते हुए वीडियो को कंटिन्यू स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड जो इस टाइप का ये स्पीकर है, इसके अंदर अगर आप साइड से इधर उधर से कहीं से पेच देखोगे तो आपको पेच नहीं मिलेगा। तो इसके पेच फ्रेंड ये जो आपको फोम लगा दिखाई दे रहा है, ये चिपका हुआ है, इसके नीचे इसके पेच होते हैं। तो इस फोम को हमें हटाना पड़ता है, या फिर आप ऐसे भी आइडिया लगा सकते हो कि यहाँ पे आपको 3 या 4 होल दिखाई देंगे, तो ऐसे आपको प्रेस कर करके देखना पड़ेगा। ठीक है, और जहाँ पे होगा ये रबड़ अपने आप ही दब जाएगा, पर ऐसा थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। ये देखिए यहाँ पे पेच है इसका इस तरीके से, और यहाँ पे उसके बाद इस तरीके से आपको थोड़ा सा फिर ट्राई करना है। अगर आप पूरी रबड़ को नहीं हटाना चाहते तो इस तरीके से आपको दबा दबा के देखना पड़ेगा। ठीक है फ्रेंड, इस तरीके से। फिलहाल इसके अंदर मुझे पेज खोलने की जरूरत नहीं है, क्योंकि कस्टमर ने इसको गलत तरीके से पहले से खोल दी। ये तो मैं तरीका आपको बता रहा हूँ कि अगर आपके पास फ्रेश स्पीकर है, आपके पास नया स्पीकर है, आपने कभी इसको खोला नहीं, तो इस तरीके से आप या तो पूरे रबड़ को हटा सकते हो या फिर आप इस तरीके से दबा दबा के देख सकते हो। और दबाने से क्या होगा कि ये पेचकस अंदर घुस जाएगा, फिर आप पेज को खोल सकते हो। तो आपकी मर्जी है उस तरीके से खोलना, लेकिन यहाँ कस्टमर ने इसको बिल्कुल अलग तरीके से ही खोल दिया है, और जिसकी वजह से ये पूरा अलग हो चुका है। ऐसे देखिए इसके लॉक वगैरह सारे टूट गए। तो इसीलिए फ्रेंड मैं आपको बोलता हूँ कि आप थोड़ा सा पेच वगैरह को भी तरीके से खोला करो, ताकि आप दोबारा से उसको फिट कर पाओ। तो यहाँ पे ये देखिए बोर्ड की क्या हालत है फ्रेंड। ये बोर्ड इसका इस टाइप से बोर्ड है, और इसके जो चार्जिंग पॉइंट वगैरह है वो भी देख लीजिए आप कैसे हैं। यहाँ पे ये देखिए किसी तरीके से जुगाड़ लगा के इन्होंने चलाने की कोशिश की थी, लेकिन अब वो भी नहीं चल रहा। तो ऐसे में अब इसका क्या हो सकता है क्या नहीं, वो आगे हम चल के देखेंगे फ्रेंड। और इसकी हालत देखिए, यहाँ पे ये जो बैटरी की पिन है वो भी एक प्रिंट उखड़ गया है, तो इसको भी हम कवर करेंगे इसी वीडियो के अंदर। और बोर्ड की हालत आप देख सकते हो फ्रेंड किस तरीके से ये है। मुझे तो नहीं लग रहा है चलेगा कि नहीं चलेगा, वो तो खैर चेक करने के बाद ही पता चलेगा, लेकिन हमें इसमें ट्राई जरूर करना है, क्योंकि कस्टमर का बोलना है कि ये चल रहा था। तो ऐसे में इनको बटन वगैरह से कोई मतलब नहीं है, खाली ये चल जाए, ब्लूटूथ से कनेक्ट हो जाए। और यहाँ पे हम देखते हैं तो यहाँ पे ये इसकी स्पीकर की खाली वायर है, यहाँ पे एक स्पीकर लगा हुआ है, और इसके लॉक वगैरह आप देख सकते हो सारे टूट गए हैं गलत तरीके से खोलने से। तो अब हम देखो फ्रेंड क्या करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे देखते हैं इसके प्रिंट वगैरह,
तो यहाँ पे फ्रेंड इस टाइप का तो कनेक्टर नहीं लग सकता, क्योंकि अगर आप इसमें जो 5 पिन वाला कनेक्टर होता है वो लगाओगे, एक बार मैं आपको दिखा दूं। तो देखिए फ्रेंड, ये जो कनेक्टर आजकल लगे आते हैं सभी स्पीकर इमरजेंसी मोबाइल वगैरह के अंदर, तो ये वाला कनेक्टर तो आप इसके अंदर नहीं फिट करोगे। कारण क्या है फ्रेंड कि यहाँ पे आप देखोगे तो इसके जो प्रिंट हैं, यानी जो लैग पकड़ने के लिए प्रिंट हैं, वो पूरे खत्म हो चुके हैं। तो ऐसे में हम इसके अंदर पतली पिन का कनेक्टर फिट करेंगे। उससे पहले हम इसको चेक करेंगे कि ये काम भी कर रहा है कि नहीं कर रहा बोर्ड। तो इसकी चेकिंग वगैरह भी मैं आपको बता देता हूँ फ्रेंड। और काफ़ी लोगों के इस बोर्ड के अंदर ये भी सवाल थे कि सर ये जो हमारा स्पीकर है ये ऑन नहीं हो रहा, बटन से हम इसको ऑन ऑफ कर रहे हैं तो ये ऑन नहीं हो रहा। तो ऐसे में फ्रेंड मैं लोगों को बताता हूँ कि आप बटन को शॉर्ट करके देखो, तो वो भी हम चेक करेंगे कि कैसे कौन सी पिन से इसकी शॉर्टिंग से ये स्टार्ट होगा। तो उसके लिए फ्रेंड हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम यहाँ पे जो इसकी स्पीकर की वायर है इसको हम जोड़ लेते हैं। तो चलिए फ्रेंड, एक बार मैं आपको दिखा दूं कि ये हमारी जो साउंड आईसी है वो कहाँ पे लगेगी। तो आप ध्यान से देखिए बोर्ड के अंदर फ्रेंड, ये हमारी साउंड आईसी है, ठीक है। ये 8 लैग की आईसी होती है, इसके पास में इसके पॉइंट दिए होते हैं। तो आप इस तरीके से भी ट्रेस कर सकते हो फ्रेंड कि जहाँ पे स्पीकर की वायर लगी होती है उसके आसपास ही आपको इस टाइप की 4 लैग की, टोटल 8 लैग की आईसी मिल जाएगी फ्रेंड। और यही हमारी साउंड आईसी होती है। अलग अलग स्पीकर के अंदर ये अलग अलग नंबर की लगी होती है फ्रेंड, तो वो हमें ध्यान देना होता है। तो यहाँ पे अगर आप इसके पॉइंट देखो फ्रेंड, तो ये देखिए SP माइनस, यानी ये स्पीकर की माइनस वायर है, और ये SP प्लस यानी स्पीकर की प्लस, यानी रेड वाली वायर आप इसमें जोड़ोगे फ्रेंड और ब्लैक वाली यहाँ पे जोड़ोगे। इसी के साथ में फ्रेंड ये जो इसकी बैटरी वाला पॉइंट है, तो यहाँ पे देखिए एक पॉइंट हमारा लगा हुआ है और एक प्रिंट हमारा उखड़ गया है इसके अंदर। तो ये जो हमारा प्रिंट उखड़ गया है इसकी सप्लाई देखिए, एक लाइन तो हमारे इस बटन पे आ रही है, ठीक है, और एक सप्लाई ये हमारी जा रही है इस डायोड के ऊपर। ये देखिए डायोड लगा हुआ है। तो ये डायोड कौन सी लाइन पे लगा होता है फ्रेंड, ये हमारी चार्जिंग की प्लस लाइन पे लगा होता है। तो यानी इसका मतलब ये है ये बैटरी का प्लस पॉइंट है। तो हम क्या करेंगे फ्रेंड, सिंपली ये यहाँ से पिन टूट गई तो हम यहाँ से इसको ब्लेड से स्क्रैच करेंगे इस पॉइंट को, और यहीं से इसको सोल्डरिंग करेंगे, या फिर आपकी मर्जी है, क्योंकि ये लाइन यहाँ से आके यहाँ पे भी आ रही है, यहाँ से भी आप सोल्ड कर सकते हो, या फिर यही लाइन यहाँ पे जा रही है तो आप इसको भी सोल्ड कर सकते हो। तो यहाँ से भी एक बार निकाल सकते हो, यहाँ से भी निकाल सकते हो, या फिर यहाँ से भी आप स्क्रैच करके एक पॉइंट निकाल सकते हो बैटरी के लिए, ठीक है। तो इस तरीके से आप लाइन ट्रेस कर लिया करो फ्रेंड। जैसे कि ये प्रिंट यहाँ से उखड़ गया तो ऐसे हमें लाइन ट्रेस करनी होती है, ठीक है फ्रेंड। तो इस तरीके से हम काम करेंगे। तो चलिए एक बार हम स्पीकर की वायर को जोड़ लेते हैं और फिर आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड मैं इस बैटरी से इसको एक बार चेक करूंगा कि ये ऑन हो रहा है कि नहीं हो रहा। उसके बाद फ्रेंड ये कस्टमर ने मुझे ये बैटरी दी है इसके अंदर फिट करने के लिए। तो अगर आपको जो इसके साथ बैटरी मिलती है अगर वो बैकअप नहीं दे रही और आप अलग से कोई बैटरी लगाना चाहते हो फ्रेंड, तो इस तरीके से आप कोई मोबाइल की अच्छी क्वालिटी बैटरी लगा सकते हो, जिससे आपको अच्छा खासा बैकअप मिल जाएगा, ठीक है। तो वो भी मैं आगे चल के आपको बताऊंगा कि कैसे वायर को जोड़ना है और कैसे बैटरी को फिट करना है। तो चलिए एक बार हम इसको चेक कर लेते हैं इस सप्लाई से। तो मैं देखिए एक वायर को यहाँ पे जोड़ूंगा माइनस वाले पॉइंट पे और एक को प्लस वाले पे जोड़ूंगा। तो एक बार मैं वायर को जोड़ लेता हूँ, फिर आपको बताता हूँ फ्रेंड हमें क्या करना है। तो ये देखिए फ्रेंड मैंने वायर को जोड़ दिया है। ये हमारी माइनस वाली वायर यहाँ पे जुड़ गई है और ये प्लस वाली मैंने डायरेक्ट यहाँ पे जोड़ दी है, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि ये वाली जो लाइन है, एक बार मैं दोबारा समझा दूं आपको। ये जो लाइन है माइनस वाली, ये जो माइनस वाली लाइन है फ्रेंड, ये यहाँ से आके इस पॉइंट पे आ रही है और यहाँ आ रही है। तो आप इस रेड वाली वायर को यहाँ पे भी जोड़ सकते हो या फिर ब्लेड से स्क्रैच करके यहाँ पे भी जोड़ सकते हो। माइनस हमारी यहाँ पे है। तो चलिए एक बार हम इसको ऑन करके देखते हैं कि ये ऑन हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो फ्रेंड यहाँ से तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको डायरेक्ट करके देखेंगे फ्रेंड। तो जैसे कि मैं आपको बताता हूँ फ्रेंड कि आप शॉर्ट करके देखा करो बटन को, अगर वो ना चले तो एक बार हम इस तरीके से इसको शॉर्ट करके देखते हैं। तो इस वाले स्पीकर के अंदर फ्रेंड ये हमारी 2 नंबर की पिन और ये फिर हमारी 4 नंबर की पिन, इसको शॉर्ट करने पे ये ऑन होता है। तो इसको भी हम ऑन करके देखते हैं। तो यहाँ पे भी कुछ ऑन वगैरह नहीं हो रहा फ्रेंड, ये देखिए। और इसको भी हम साइड में करके देखते हैं तो कुछ भी फर्क नहीं पड़ रहा। तो मुझे लग रहा है कहीं लाइन ये जैसे कि प्लस वाली तो वायर हमारी सही लगी है। तो एक बार मैं ये जो माइनस वाली सप्लाई वायर है फ्रेंड, इसको देखता हूँ, क्योंकि ये यहाँ पे इसके बीच में कुछ
कंपोनेंट्स लगे होते हैं, क्योंकि ये जो हमारी माइनस सप्लाई फ्रेंड कई बार क्या होता है इसकी लाइन में भी कोई ना कोई प्रॉब्लम हो जाती है, जिस वजह से हमारी माइनस सप्लाई नहीं आ पाती। तो प्लस तो हमने यहाँ पे डायरेक्ट जोड़ दिया है। तो एक बार मैं इस वायर को हटा लेता हूँ फ्रेंड, और इसको यहाँ से हम निकाल लेते हैं। उसके बाद फ्रेंड क्या है कि जैसे कि मैंने आपको बताया है कि इसके अंदर माइनस कई जगह पे होता है, तो इस वाले बोर्ड के अंदर W887 के अंदर ये है फ्रेंड कि जैसे कि ये वाला जो हमारा मेमोरी कार्ड स्लॉट है ये ग्राउंड के साथ नहीं जुड़ा होता, जबकि GT 113, GT 112, 111 जो मॉडल होते हैं उसके अंदर ये वाला पॉइंट भी ग्राउंड होता है, यानी ये साइड में जितनी भी लैग हैं ये सारे ग्राउंड से जुड़ी होती हैं, जबकि इस वाले मॉडल के अंदर नहीं है। हमारा ये जो पॉइंट है ये पूरा ग्राउंड है, यानी इसकी ये पॉइंट और ऊपर वाले सारा ग्राउंड है। तो हम क्या करेंगे फ्रेंड, इस वाले पॉइंट पे इस वाली ब्लैक वाली वायर को ऐसे टच करेंगे और देखेंगे कि ये अब ऑन हो रहा है कि नहीं हो रहा, क्योंकि हमने यहाँ पे लगाया था पहले माइनस वाली, तो हमें यहाँ पे डाउट है कि इसकी माइनस सप्लाई कहीं से ब्रेक है। तो अब इसको हम ऐसे टच करके देखते हैं चिमटी से दोबारा। तो ये देखिए फ्रेंड हल्की से लाइट जल गई है यहाँ पे और आवाज भी आई थी हल्की सी। तो ये देखिए फ्रेंड यहाँ से ये चालू हो गया हमारा स्पीकर और आपको साउंड सुनाई दी होगी। एक बार मैं दोबारा से लगाता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड ये हमारा स्पीकर बिल्कुल ऑन है। इसका मतलब क्या है कि ये जो हमारी माइनस सप्लाई है ये भी कहीं से ब्रेक है, तो हमें माइनस को भी यहाँ कहीं से देनी पड़ेगी माइनस सप्लाई। और जो ये हमारा मेमोरी कार्ड वाला स्लॉट है इससे ये ऑन नहीं होगा फ्रेंड, क्योंकि ये इसके साथ ग्राउंड के साथ नहीं जुड़ा है इस बोर्ड के अंदर। बाकी सभी बोर्ड के अंदर मैंने देखा है फ्रेंड, तो इसके अंदर ये नहीं जुड़ा, तो आप यहाँ से नहीं जोड़ सकते, ग्राउंड आप यहाँ से नहीं ले सकते। अगर आपकी माइनस सप्लाई ब्रेक हो गई है तो आप यहाँ से ले सकते हो। तो यहाँ पे मैंने दोनों चीज़ बता दी कि अगर आपका प्लस बैटरी का प्लस का प्रिंट उखड़ जाए तो आप यहाँ पर डायरेक्ट डायोड पे कनेक्शन कर सकते हो फ्रेंड, और अगर आपकी माइनस ख़त्म हो जाए तो इस वाले बोर्ड के अंदर आप ये जो USB कनेक्टर है वहाँ से इसको जोड़ सकते हो। और एक बैटरी का माइनस यहाँ पे भी दिया हुआ है, एक बार हम यहाँ से भी ट्राई कर लेते हैं यहाँ पे सप्लाई है कि नहीं है। तो यहाँ पे भी हम रख लेते हैं। पॉइंट काफ़ी सारे होते हैं फ्रेंड, बस हमें पहचानना होता है। तो ये देखिए एक बैटरी का पॉइंट यहाँ पे भी है, तो यहाँ से भी ये ऑन हो रहा है फ्रेंड। तो आप यहाँ पे जो वायर को जोड़ो माइनस वाली या फिर बैटरी की, ये देखिए B- लिखा हुआ है, तो यहाँ पे भी जोड़ सकते हो बैटरी की वायर को। तो आपकी मर्जी है फ्रेंड, काफ़ी सारे पॉइंट दिए होते हैं, वो इसी काम के लिए दिए होते हैं। तो हमारे यहाँ से दोनों पॉइंट ख़त्म है, तो एक प्लस वाली सप्लाई हमने यहाँ पे जोड़ दी और एक बैटरी की माइनस सप्लाई हम यहाँ पे जोड़ देंगे, प्लस यहाँ पे माइनस यहाँ पे। क्योंकि ये जो हमारी लाइन आती है ऐसे प्लस से होके एक डायोड लगा होता है, डायोड से ये वाला सिरा हमारा पहला वाला जो सप्लाई से यहाँ से आती है ये हमारा प्लस होता है, ये हमारा माइनस होता है। तो माइनस वाले पॉइंट पे ये हमें जोड़ना होता है प्लस की वायर को। और ये हमारा बैटरी का ये यहाँ पे लिखा हुआ है B-, तो ये हमारा बैटरी का माइनस हो गया। तो ये तो हमें मिल गए फ्रेंड इसके बैटरी के दोनों पॉइंट। अगर आपके प्रिंट उखड़ जाते हैं बैटरी के तो आप इस तरीके से दोनों जगह बैटरी के वायर जोड़ सकते हो। तो ये हमारे दोनों पॉइंट मिल गए हैं। तो इसके अंदर हमें ये वाली बैटरी लगानी है फ्रेंड, क्योंकि ये वाली तो इसके अंदर आएगी नहीं और कस्टमर ने मुझे यही बैटरी दी है। तो हम सिंपली यहाँ से 2 वायर निकालेंगे और इस जगह पे जोड़ देंगे। अब पहले हम थोड़ा सा इसके चार्जिंग कनेक्टर को भी देख लेते हैं फ्रेंड, क्योंकि चार्जिंग कनेक्टर की भी हमें 2 वायर निकालनी है। तो चार्जिंग कनेक्टर के लिए 2 वायर निकालनी है फ्रेंड। तो एक तो माइनस आप यहीं से ले लोगे इसी पॉइंट से, और एक जो हमारी प्लस वायर है जिससे हमारी चार्जिंग होगी वो इस साइड से लेंगे, ये वाले पॉइंट से। आप यहाँ से ले सकते हो या फिर यहाँ पे अगर आपको पॉइंट मिल जाए तो यहाँ से भी ले सकते हो। तो मुझे क्लियर यहीं पे दिखाई दे रहा है, क्योंकि जब हम चार्जिंग पिन लगाते हैं तो सप्लाई इस वाले पॉइंट पे आती है प्लस वाली, यहाँ से होते हुए हमारी बैटरी कनेक्टर तक पहुँचती है, जो कि जिससे हमारी बैटरी चार्ज होती है। तो हम क्या करेंगे, जो हमें बैटरी चार्जिंग की वायर निकालनी है यहाँ पे, और जो हमारी बैटरी वाली वायर लगेगी एक यहाँ पे लगाएंगे, ठीक है। तो एक बार मैं वायर को निकाल लेता हूँ फ्रेंड, फिर आपको दिखाता हूँ। तो इस तरीके से फ्रेंड मैंने 4 वायर के टुकड़े ले लिए हैं हमारी चार्जिंग के लिए और 2 हमारी बैटरी के लिए। तो इस तरीके से आपको पतली वायर लेनी है। और अब हम क्या करेंगे फ्रेंड, इस वायर को हम जोड़ देते हैं, फिर आपको दिखाते हैं कि हमने वायर को कौन कौन सी जगह पे जोड़ी है। तो ये देखिए फ्रेंड, कुछ इस तरीके से मैंने वायर को जोड़ लिया है। तो यहाँ पे जो हमारी माइनस वाली वायर है ये दोनों आपस में कनेक्ट रहेंगी। उसके बाद ये जो रेड वायर है ये अलग अलग है। तो ये जो डायोड के हमारे इस साइड चार्जिंग पॉइंट से वायर आएगी, ये देखिए
यहाँ से जो चार्जिंग पॉइंट से 1 नंबर पिन से जो वायर आ रही है हमारे डायोड के इस पॉइंट पे, तो ये हमारी चार्जिंग पिन की है। ठीक है, तो मैंने एक वायर को यहाँ पे जोड़ दिया, तो ये जो वायर होगी हमारी, ये हमारी चार्जिंग वाले पिन में लगेगी और इसमें से एक वायर ये ब्लैक वाली लगेगी। तो ये जो 2 वायर है ये हमारी चार्जिंग पिन की है और ये जो 2 वायर बचेगी ये हमारी बैटरी सप्लाई की, यानी इस वाले वायर से हमारी बैटरी चार्ज होगी। उसके अलावा फ्रेंड इसके ऑन ऑफ बटन में भी प्रॉब्लम है कि हम इसके बटन से जब इसको हम ऑन कर रहे हैं तो ये ऑन होने में दिक्कत कर रहा है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, इसके लिए भी 2 वायर निकालेंगे और इसके अंदर अलग से बटन को हम फिट करेंगे। तो सबसे पहले अलग से बटन को फिट करने के लिए हमें ये पता होना चाहिए कौन कौन से पॉइंट से इसको शॉर्ट करने पर ये ऑन हो रहा है। तो हमने इस वाली पिन को और इस वाली पिन को जब शॉर्ट किया था तो ये स्पीकर हमारा ऑन हो रहा था। तो 2 वायर हम यहाँ से भी निकालेंगे बटन के लिए से। तो इसके अंदर मैं फुल जुगाड़ से आपको बता रहा हूँ। तो एक वायर यहाँ से और एक यहाँ से 2 वायर निकाल लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, मैंने टोटल 6 वायर इसके अंदर जोड़ ली है। तो ये जो 2 वायर है हमारी ये बटन के लिए है, ऑन ऑफ बटन इसका काम नहीं कर रहा। और ये हमारी जो है ये हमारी बैटरी के लिए है, जो इसकी बैटरी के प्रिंट उखड़ गए हैं इसकी लाइन चार्जिंग के लिए। और ये वाली वायर हमारी चार्जिंग के लिए है। ठीक है, यहाँ पे हम चार्जिंग पॉइंट का कनेक्टर जोड़ेंगे। तो इस तरीके से यहाँ पे टोटल 6 वायर हो गई है। तो अब हमें क्या करना है फ्रेंड, सिंपली हमें अब इसको इसके अंदर फिट करना है सब कुछ। तो हम इसके अंदर पहले इस बैटरी की स्पेस देख लेते हैं किस हिसाब से है। तो ये यहाँ पे आ जाएगा। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक पतली पिन का कनेक्टर लगाने वाले हैं। तो फ्रेंड बोर्ड की वायरिंग तो हमने कर ली है, उसके अंदर वायर निकाल लिए हैं। अब हमें क्या करना है, इसके अंदर एक चार्जिंग पिन लगानी है। तो हम यहाँ पे एक पतली पिन लगाएंगे यहाँ पे। तो पतली पिन का ये हमारे पास एक कनेक्टर है फ्रेंड। उसके बाद इसको ये चार्जिंग हो रही कि नहीं हो रही उसके लिए एक इंडिकेट लाइट हम लगाएंगे। और ये हमारे पास एक रेजिस्टेंस है 1K का और ये एक 4007 नंबर का डायोड है। ठीक है, तो इसका हम यूज करेंगे। और ये हमारे पास एक ऑन ऑफ बटन है इसको स्टार्ट और बंद करने के लिए, क्योंकि इसका ऑन ऑफ बटन खराब है। ठीक है फ्रेंड, तो आप वीडियो पे बने रहें, मैं फुल अच्छे तरीके से आपको सब कुछ इस वीडियो के अंदर बता दूंगा, एक ही वीडियो के अंदर। तो आप ध्यान से देखिए अब हमें करना क्या है। सबसे पहले हम आयरन से यहाँ पे इसको लगाने के लिए जगह देख लेते हैं कि हमें कहाँ पे लगाना है इसको। तो हम इसको यहाँ पे लगाने वाले हैं। तो हम यहाँ पे होल कर लेते हैं आयरन की मदद से फ्रेंड, इस तरीके से। ये हमने होल कर लिया है। एक बार हम देखते हैं कि आ जाएगा कि नहीं आएगा इसके अंदर। तो इसको हम इतना ही रखेंगे, थोड़ा सा इसको हम बाहर की तरफ रखेंगे, क्योंकि अंदर अगर हम ज़्यादा इसको डालते हैं तो ये फिर बैटरी के अटैच हो जाएगा, फिर दिक्कत होगी। तो इसलिए हम इसको इतना ही रखेंगे और ये थोड़ा सा बाहर निकला रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं है। इस पे हम हल्की सी फेविक्विक डाल देंगे अगर लूजिंग होगी तो। अब हमें क्या करना है, एक होल और करना है इसके पास में ही। तो हम एक होल यहाँ पे करेंगे इसकी एलईडी को लगाने के लिए। ये वाली जो एलईडी हमारी लगेगी, तो इसको लगाने के लिए हम एक होल और करते हैं। तो इस तरीके से हमने एक होल कर लिया है। तो ये देखिए फ्रेंड, ये होल बिल्कुल साइज का हो गया है इसके अंदर, ये इस तरीके से लग जाएगा। अब हमें क्या करना है, सबसे पहले ये वाले जो पॉइंट है इसको हम क्या करेंगे, ये जो प्लस वाली, क्योंकि इस टाइप की एलईडी के अंदर एक लैग हमें बड़ी और एक छोटी मिलेगी। तो जो छोटी वाली लैग है ये हमारी माइनस की है और ये बड़ी वाली हमारी प्लस की है। तो हम क्या करेंगे, इसको यहाँ पे जोड़ देंगे प्लस वाले पे, बड़ी वाली लैग में। इस तरीके से हम इसको यहाँ पे जोड़ देते हैं और इसको सोल्ड कर देते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, कुछ इस तरीके से मैंने जोड़ लिया है इसको। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड कि इस वाले पॉइंट को इसके अंदर अब कनेक्शन करना है हमें। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस एलईडी के ये जो हमारा पीछे वाला पॉइंट होता है, ये देख लीजिए, ये वाला जो पॉइंट है ये हमारे प्लस का और ये माइनस का होता है। तो हम यहाँ पे ये जो हमारी ये सप्लाई वायर है ये हमारी ये वाली प्लस की है, ये माइनस की है। तो इसको हम इस तरीके से यहाँ पे जोड़ देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, मैंने एक एलईडी और ये लगा दी है और ये देखिए इस तरीके से मैंने कनेक्शन कर दिए हैं। ये हमारी प्लस वाली इस कनेक्टर के प्लस में लग गई वायर एलईडी की और ये हमारी माइनस वाली यहाँ पे लगा दी। तो अब हम इसको जब ऐसे चार्ज लगाएंगे तो ये हमारी लाइट शो करेगी कि हमारी ये चार्जिंग स्टार्ट है। तो इतना काम हो जाने के बाद फ्रेंड अब हमें क्या करना है, उसके बाद हमें ये जो डायोड है ये यूज नहीं करना है इसके अंदर। ठीक है, ये डायोड हम इसका यूज नहीं करेंगे फ्रेंड, क्योंकि बोर्ड के अंदर ऑलरेडी डायोड दे रखा है।
तो ये मुझे ध्यान नहीं था। तो अगर आपका डायोड खराब हो गया तो आप इसका यूज कर सकते हो। तो इसका यूज मैं कभी दूसरी वीडियो में बताऊंगा फ्रेंड, क्योंकि डायोड इस बोर्ड के अंदर ऑलरेडी पहले से ठीक है, तो इसलिए हम इसका यूज नहीं करेंगे। अब हमें क्या करना है फ्रेंड, यहाँ पे ये जो हमारी ये प्लस वायर है और एक माइनस वायर है, इसको हमें जोड़ देना है इस वाले पॉइंट पे। हमारी एक जो प्लस वायर कौन सी है, एक प्लस वायर ये हमारी ये वाली है, ठीक है, रेड वाली इसमें जोड़ देंगे और माइनस वाली इसमें जोड़ देंगे। उसके बाद ये जो 2 वायर निकलेगी हमारे पास, इसको हम बैटरी में जोड़ देंगे इस वाले पॉइंट में प्लस माइनस देख के। तो एक बार मैं जोड़ लेता हूं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो ये देखिए फ्रेंड, मैंने ये जो हमारे बोर्ड से ये इस साइड डायोड की ये वाले जो कि हमारी चार्जिंग साइड से आती है, तो इसकी वायर एक प्लस में जोड़ दी है और दूसरी इसकी वायर हमारी जो माइनस की है उसके ऊपर जोड़ दी है। तो अब अगर हम इसको ऐसे चार्जिंग पिन लगाते हैं, ये देखिए मैं चार्जिंग पिन लगा रहा हूँ, तो यहाँ पे ये 2 वायर जो हमारी काली और लाल एक बची है, एक ये काली वाली और एक ये लाल, ये हमारी बैटरी की वायर है। तो इस पे हमें वोल्टेज मिलनी चाहिए। तो इसको हम चेक करते हैं कि यहाँ पे वोल्टेज आ रही है कि नहीं आ रही। अगर यहाँ पे वोल्टेज नहीं आ रही तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है। अगर वोल्टेज आ रही है तो आप समझ जाना इसके इस वायर में हम बैटरी को जोड़ देंगे तो हमारी बैटरी चार्ज होना स्टार्ट हो जाएगी। तो इसको हम इस तरीके से चेक करते हैं इस एलईडी से। तो ये एलईडी का प्लस पॉइंट है, इसको मैं यहाँ पे लगाता हूँ और एक यहाँ पे लगाता हूँ। तो देखिए फ्रेंड, हमारी एलईडी जल रही है। इसका मतलब क्या है कि इस वायर के अंदर सप्लाई आ रही है। अब इस वायर में अगर हम बैटरी को जोड़ देते हैं तो हमारी बैटरी चार्ज हो जाएगी। तो इसको भी हम अब जोड़ देते हैं बैटरी की वायर। तो ये देखिए फ्रेंड, मैंने इसकी बैटरी की वायर जोड़ दी, ये चार्जिंग की वायर जोड़ दी है। अब हम देखते हैं एक बार इसको, ये जो हमारी 2 वायर बचती है ये हमारे ऑन ऑफ बटन की वायर है। तो एक बार मैं स्पीकर की वायर को भी जोड़ लेता हूं और फिर देखता हूं कि ये हमारी इस 2 वायर से स्टार्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो सिंपली हम स्पीकर की वायर को भी जोड़ लेते हैं इसी तरीके से। तो ये देखिए फ्रेंड, फाइनली हमने इसके सभी वायर के कनेक्शन कर लिए हैं। इसके चार्जिंग पिन के भी कनेक्ट कर लिए हैं, इसके बैटरी का प्रिंट उखड़ गया था उसका भी कनेक्शन कर लिया है, यहाँ तक कि इसके जो ऑन ऑफ बटन की प्रॉब्लम थी उसका भी कनेक्शन कर लिया है। ठीक है, तो हमने सारे कनेक्शन इसके जोड़ दिए हैं। अब सिंपली क्या है फ्रेंड कि ये तो कनेक्शन हमने जोड़ दिए इसके सारे। अब हम क्या करेंगे, ये जो 2 वायर है हमारी ग्रीन और व्हाइट वाली, तो ये हमारे ऑन ऑफ बटन की थी। तो सिंपली अब इसको हम टच करके देखते हैं कि ये अब हमारा इससे ऑन हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो ये इस तरीके से हम ऑन करते हैं, देखते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, आपको आवाज सुनाई दे रही है, इसका मतलब हमारा ब्लूटूथ स्पीकर ऑन हो रहा है। ये बिल्कुल ओके हो चुका है, इसके सारे कनेक्शन बिल्कुल अच्छे तरीके से हो चुके हैं। तो अब सिंपली हम क्या करेंगे, इस वाली वायर को भी हम अंदर, यहाँ पे हमने होल किया है एक बटन के लिए, तो इसको इस वायर को भी हम निकाल लेते हैं यहाँ से। अब बटन को अपने हिसाब से भी लगा सकते हो, तो मैं तो इसको यहीं से लगाऊंगा। और ये जो जितनी भी वायर है फ्रेंड, इसको हम ये इसके अंदर से आएगी और फिर इसको हम यहाँ से निकाल लेते हैं। अब हम क्या करेंगे, ये जो इसकी बॉडी है इसको यहाँ पे ऐसे फिट करते हैं, देखते हैं ये कहाँ पे फिट थी। तो ये इस जगह पे फिट थी फ्रेंड। अब इसकी जितनी भी वायर है इसको हम अंदर डाल देते हैं इस तरीके से। काफ़ी सारी वायर होगी है इसके अंदर। और अब देखते हैं फ्रेंड, इसको जिस साइड ये इसका बना हुआ पॉइंट, उस जगह पे हम इसको फिट करने की कोशिश करते हैं। तो ये देखिए इस जगह पे ये फिट हो गया है। अब उसके बाद हमें क्या करना है, ये इसका बटन है, वैसे तो काम नहीं कर रहा, ये लगा देते हैं और उसके बाद हम इसको यहाँ पे फिट करेंगे। ये हमने कर दिया है। उसके बाद फ्रेंड आप फेविक्विक भी डाल सकते हो या फिर टेप मार सकते हो। तो मैं टेप मार रहा हूँ इसके अंदर इस तरीके से। तो ये देखिए फ्रेंड, ये हमारा पूरा अच्छे से ऊपर से चिपक गया है। और ये जो 2 वायर है इसमें आपकी मर्जी है, आप बटन लगाना चाहते हो नहीं लगाना चाहते। तो मैं तो यहाँ पे एक बटन लगाने वाला हूँ। तो ये मेरे पास एक ऑन ऑफ बटन है। आप किसी भी डिजाइन का ऐसा बटन ले सकते हो, मार्केट में काफ़ी सारे बटन आते हैं ऑन ऑफ। तो ज़रूरी नहीं आप यही डिज़ाइन लो, कोई भी डिज़ाइन ले सकते हो। और आपकी मर्जी, आप नहीं भी लगाना चाहते तो मत लगाओ। मैं सिंपली यहाँ पे इस बटन को चिपका दूंगा। तो मैं एक बार चिपका लेता हूँ फ्रेंड, फिर आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड, कंप्लीट हो गया हमारा स्पीकर और हमने बटन को भी चिपका लिया है इस तरीके से।
और ये देखिए मैं इस बटन को ऑन करता हूँ तो ये हमारा स्पीकर ऑन हो जाएगा। इस तरीके से ये हमारी चार्जिंग भी हो चुकी है फ्रेंड, ये चार्जिंग भी स्टार्ट हो गई है। तो ये हमने फुल जुगाड़ करके इसको काम लायक बना दिया है फ्रेंड। बस इसके अंदर हम मेमोरी कार्ड वगैरह कुछ नहीं यूज कर सकते, बाकी सभी फंक्शन इसके ब्लूटूथ वाले काम करेंगे। तो इस तरीके से फ्रेंड आप भी अपने ब्लूटूथ स्पीकर को रिपेयर कर सकते हो, उसकी बटन की प्रॉब्लम को, उसकी बैटरी की प्रॉब्लम को, उसके चार्जिंग पिन की प्रॉब्लम को। तो हमने आपको सब कुछ एक ही वीडियो के अंदर बता दिया है फ्रेंड। तो इस तरीके से आप भी ट्राई कर सकते हो अपने किसी भी ब्लूटूथ स्पीकर के अंदर। तो इस वीडियो से रिलेटेड आपका कोई भी सवाल है या सुझाव है, कुछ आप मुझसे पूछना चाहते हो या फिर कुछ आप मुझे बताना चाहते हो फ्रेंड, तो जरूर कमेंट करें। तो आशा करता हूँ फ्रेंड आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी, और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो फ्रेंड तो जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और घंटे के बेल आइकन पे क्लिक करें। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।